तो चली आ रही पीस वाइज भाग दियो।
छोटे नहीं पे कोई ना ठीक सही है डॉक्टर ना दबा सही है सही है सही है जीरा बछड़ियाँ चक जीरा ने मेहनत ज़्यादा चीज़ें बनी हैं पानी का तो हो गया लगा रही है उसे तो बर्तन लगे पीछे सारी चीज़ें गई चल बूरा जरा बना रहे हो हाँ जी ये सारा चेक करना ठीक हो गया आप शायद तुम लाइव हो जाओ मेरा डर ना मुझे वो सर्दी बनानी टेस्ट प्लेट अच्छा ठीक चलो जी तुम फाइनल होने लगे सही है चलो करो ठीक है ठीक चलो अच्छे ना हाल में भाई तुषार का ट्यूब क्यों नहीं चल रही यार ਤੁਸੀਂ ਮੁਕੰਮਲ ਪੱਖੇ ਦੀ ਫਿਟਿੰਗ ਵੇਖ ਲਓ ਨਾ ਤਾਂ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਮਸਲਾ ਨਾ बच्चे मैंने मैं कल चार छड़ी जी ठीक है ना उस तो बाद एक काले कलर चलो दिखाओ ठीक चलो ठीक है अंकल ठीक हो गया फिर दिखाओ करो फिर ठीक चलो अरे ना मशीन भी बनाती है कपड़े धोने वाली हाँ जी नहीं पता अच्छा अच्छा लगे देखिए नहीं आएगा
मेरी बना लो करना हेलो फीटर मान गई बाबा फीटर है फीडर फिल्डर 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 नहीं आ जा बच्चा दे मैं बच्चा ने नीचे आ जाना है चलो हम फूल फूल ना ये सारे प्लेटा कितनी ਇਹਨੂੰ ਉਠਾ ਘੁਮਾਏ ਸਾਨੂੰ ਫੜ ਬਸ ਘੁੰਮਣਾ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੁਣ ਫਰੰਟ ਹੁਣ ਇਹਨੂੰ ਘੁਮਾਓ ਸੀ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘੁਮਾਇਆ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਬੈਕ ਕਰੋ quality work doesn't become only the knowledge.